उसने उनसे पूछा, क्या बात है पिताजी? आप बहुत परेशान लग रहे हैं। अंत में व्यापारी ने अपनी बेटियों को घटना के बारे में बताया। बड़ी बेटियां ब्यूटी से बहुत नाराज थीं और अपने पिता के दुर्भाग्य के लिए उसे दोषी ठहराती थीं। ब्यूटी ने कहा, प्रिय पिता, चिंता मत करो, मुझे महल में ले चलो। तो ब्यूटी और उसके पिता जानवर के महल के लिए निकल पड़े। थका देने वाली यात्रा के बाद वे महल पहुंचे। ये पहले से ही गहरा अंधेरा था और महल की रोशनी चमक रही थी। व्यापारी ब्यूटी को महल के अंदर एक खूबसूरत कमरे में ले गया। जल्द ही जानवर आया और बोला, मुझे खुशी है कि आपने अपना वादा निभाया। अब आप जा सकते हैं। व्यापारी ने उनके साथ खाना खाया और फिर घर के लिए रवाना हो गया। पिता के जाने के बाद ब्यूटी को बहुत अकेलापन महसूस हुआ और वह रोने लगी। तभी जानवर कमरे में दाखिल हुआ और उसे एक जादुई दर्पण दिया। जब उसने उसमें देखा तो उसे अपना परिवार साफ नजर आ रहा था। अब तुम्हें इतना अकेलापन महसूस नहीं होगा, जानवर ने कहा। एक दिन ब्यूटी ने जादुई शीशे में देखा कि उसके पिता बीमार हैं। उसने जानवर से विनती की, कृपया मुझे अपने पिता से मिलने की अनुमति दें। वह बहुत बीमार हैं। मैं जल्द ही वापस आने का वादा करती हूँ। द बीस्ट ने उसे जाने दिया लेकिन 1 सप्ताह के भीतर वापस लौटने को कहा। जब आप वापस लौटना चाहें तो बस अपनी उंगली पर अंगूठी घुमा लें। ब्यूटी ने उसे धन्यवाद दिया और वादा किया कि वह निश्चित रूप से वापस आएगी। उसके पिता जल्दी ठीक हो गए। ब्यूटी इतनी तल्लीन थी कि वह भूल गई कि 7 दिन पहले ही बीत चुके थे। एक रात उसे एक भयानक दुस्वप्न आया। उसने जानवर को घास पर बीमार पड़ा हुआ देखा। ब्यूटी उठी और बिना एक पल भी बर्बाद किए उसने अपनी उंगली पर अंगूठी घुमा दी। तुरंत उसने खुद को महल के बगीचे में पाया। उसने जानवर को जमीन पर बेहोश पड़ा देखा। ब्यूटी ने उससे उठने का आग्रह किया और कहा, कृपया मत मरो, मैं तुमसे शादी करूंगी। आश्चर्यजनक रूप से जानवर एक सुंदर राजकुमार में बदल गया। जब उसने ब्यूटी की उलझन देखी तो जानवर ने कहा, आश्चर्य मत करो। एक दुष्ट चुड़ैल ने मुझे एक जानवर में बदल दिया था और मुझे एक बदसूरत जानवर का जीवन जीने का शाप दिया गया था जब तक कि एक लड़की को मुझसे प्यार नहीं हो जाता। तब राजकुमार ने पूछा, क्या तुम मुझसे शादी करोगी, ब्यूटी? ब्यूटी मान गई और जल्द ही उन्होंने शादी कर ली और खुशी खुशी रहने लगे।